गाइस ऐसी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस रेड वाले आइकन पर क्लिक करके, और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, जिससे कि मैं जब भी वीडियोस डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। और दोस्तों, इतनी मेहनत करने के लिए वीडियो एक लाइक ज़रूर से कर देना। सो हाय गाइस, दिस इज श्याम एंड यू आर वाचिंग टेक्निकल श्याम यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ हमिंग प्रॉब्लम के बारे में। दोस्तों, आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रही थी हमिंग प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। तो दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जब मैं मुंबई में था, तो मैंने उसमें बताया था हमिंग प्रॉब्लम क्यों आती है। उसमें ऑरली मैंने बताया था, उसमें प्रैक्टिकल करके नहीं दिखाया था। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा। पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा यूएसबी पैनल से 3 इनपुट आते हैं किट के अंदर, उसमें एक राइट चैनल का होता है, एक लेफ्ट चैनल का होता है, ठीक है, और बीच वाला ग्राउंड का होता है। वैसे ही सेम हमारा किट के अंदर होता है। तो हम क्या करेंगे, राइट और लेफ्ट वाले को दोनों को किट में जोड़ेंगे, लेकिन जो ग्राउंड होगा उसे हम किट में नहीं जोड़ेंगे। तब देखना उसके अंदर कैसी हमिंग आती है, और फिर आपको मैं उस ग्राउंड को भी टच करके दिखाऊंगा, तब देखना उसके अंदर हमिंग आती है नहीं। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखते रहना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कुछ बातें बताना बाकी रह गई थी, इसलिए मैं वापस आ गया। दोस्तों, हमारे चैनल पे आगे कुछ गिव अवेज आने वाले हैं, जिसमें आपको पार्टिसिपेट करना होगा। दोस्तों, जैसे ये नॉकडाउन खत्म होता है, वैसे ही मैं कुछ कंपोनेंट्स या फिर किसी बोर्ड एम्पलीफायर किट का मैं गिव अवे रखूंगा अपने चैनल। तो गिव अवे में पार्टिसिपेट जरूर करना। और दोस्तों, हम इससे जो हमिंग प्रॉब्लम है उसको टेस्ट करेंगे हम 3055 किट के ऊपर। तो मैं पहले आपको किट दिखा देता हूँ कैसा है वो। सो दोस्तों, ये वही किट है जिसकी मैंने वायरिंग की भी वीडियो बना रखी है। इसमें ट्रांजिस्टर कैसे लगाना है सबकी वीडियो बना रखी है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं वो वही किट है जो मैं 100 रुपीज़ की लेके आया था पहले। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको इसमें पहले बता देता हूँ दोस्तों, कभी कभार वॉल्यूम में जो ग्राउंड हम देते हैं, वॉल्यूम की जो 2 साइड की पिन होती है वो ग्राउंड की होती है, ठीक है। तो वॉल्यूम के अंदर भी दिक्कत होने की वजह से जब ग्राउंड अगर वॉल्यूम में अटैच नहीं होता, तभी भी हमिंग की प्रॉब्लम आती है। तो एक बार अगर आपने ग्राउंड किट में दिया है और तभी भी आपकी हमिंग की प्रॉब्लम आ रही है, तो एक बार वॉल्यूम को चेंज करके देखना, क्या पता उससे आपके जो हमिंग की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को हम चेक कर लेते हैं। इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, और इस किट के अंदर पावर सप्लाई देके हम चेक कर लेते हैं कि कैसे हमिंग प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, ये रही हमारी 3055 की किट, और यहाँ मैंने पावर सप्लाई सब कुछ सारे कनेक्शन कर दिए हैं। बस मेरे को इनपुट देके आपको दिखाना है कि इसमें हमिंग आ रही है या नहीं। तो दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मिनी वाला जो ब्लूटूथ चिप है उसका यूज़ किया है यहाँ पे, और इसकी वीडियो भी मैंने बनाई थी कि इसे 3055 के साथ कैसे कनेक्ट करना है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो को देख लेना। सो दोस्तों, मैंने आपको बताया था जो इसके 3 वायर इनपुट के होते हैं, एक ग्राउंड का, एक राइट चैनल और एक लेफ्ट चैनल का। उसमें से क्या करेंगे, जो ग्राउंड वाला वायर है हमारा, यहाँ पे हरा वाला वायर जो है वो ग्राउंड का है, जो कि ब्लूटूथ चिप से आया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, हरे वाले वायर को छोड़ देंगे यहाँ पे, और ये जो दोनों वायर है, पीला वाला और नीला वाला, इन दोनों वायर को हम इस हरे वाले वायर में, और ये जो वाइट कलर का वायर दिख रहा है उसमें लगा देंगे। दोस्तों, ये दोनों वायर हमारे आउटपुट के हैं, जो कि वॉल्यूम के दोनों साइड के पिन के हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे। सो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये रहा वाइट वाला और ये रहा हरा वाला, ठीक है। तो इन दोनों में हम जोड़ देंगे, फिर देखते हैं हमिंग आ रही है या नहीं, ठीक है। तो चलिए मैं पहले जोड़ लेता हूँ, फिर आपको दिखा देता हूँ। सो दोस्तों, आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे ग्रीन वाला वायर जो कि इनपुट का था वो हमने पीले वाले वायर में जोड़ दिया, और ये जो वाइट वाला वायर था इसको नीले वाले में जोड़ दिया। जो हमारा हरा वाला है वो ग्राउंड का है, इसे मैंने ऐसे ही छोड़ दिया, ठीक है। अब देख सकते हैं यहाँ पे, मैं यहाँ पे जैसी वॉल्यूम तेज करता हूँ आपको हमिंग सुनाई दे रही होगी। देखिए, कहीं भी टच नहीं है, ये हमिंग सुनाई दे रही है। अब देखिए, मैं आपको 1 मिनट में वॉल्यूम कम कर लूँ पहले। दोस्तों, अब मैं आपको इस जो हरा वाला हमारा वायर है ग्राउंड का, उसको मैं ग्राउंड में जोड़ देता हूँ, सोल्डिंग कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ इसमें हमिंग आ रही है या नहीं आ रही। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा ग्रीन वाला वायर था ग्राउंड का, वो मैंने यहाँ पे ग्राउंड में सोल्ड कर दिया है। अब देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको वॉल्यूम बढ़ा करके दिखाता हूँ हमिंग आ रही है नहीं। तो आप देख सकते हो दोस्तों, बिल्कुल कम जो आती है ना, बिल्कुल कम वो आ रही है। आप देख सकते हो बिल्कुल कम जो हमिंग आती है वो आ रही है। इससे पहले कितनी तेज़ आ रही थी। यहाँ पे मैंने वॉल्यूम को पूरा तेज़ कर दिया है। यहाँ से अगर मैं कम करूँगा तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा सर्किट खुले में है, ये ज़मीन से टच हो रहा है, इसलिए ये हमिंग वमिंग आ रही, नहीं तो ये भी नहीं आती, ठीक है। और हमारा ट्रांजिस्टर अलग से लगा हुआ है, इसलिए आ रही है थोड़ी बहुत जो भी आ रही है, लेकिन वो भी नहीं आती। मैं यहाँ वॉल्यूम को तेज़ करता हूँ, तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारा ये है ऑन हो गया है,
ब्लूटूथ से। तो अभी मैं आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ हमिंग आ रही है या नहीं आ रही। सो दोस्तों आप देख सकते हो अब बिल्कुल भी हमिंग नहीं आ रही है, क्योंकि मैंने इसे अपने फ़ोन से भी कनेक्ट कर लिया है, इसलिए अब बिल्कुल भी हमिंग नहीं आ रही है। और यहाँ मैं इस सॉन्ग को प्ले करता हूँ। दोस्तों अब मैं दोबारा आपको ये जो हरा वाला वायर है इसे हटा करके दिखाता हूँ, फिर प्ले करके दिखाऊंगा, तो देखना हमिंग आ रही है या नहीं। दोस्तों यहाँ पे मैंने हरा वाला वायर जो था वो हटा दिया है, और यहाँ पे देखिए मैं वॉल्यूम को आपको तेज करके दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हैं कितनी हमिंग आ रही है। ठीक है, और इसे ही मैं यहाँ टच कर देता हूँ, देखिए ये हमिंग हो रही है। ये देखिए मैं आपको फुल वॉल्यूम कर देता हूँ, हमिंग हो रही है। अब मैं इस हरे वाले वायर को देखिए यहाँ ग्राउंड पे जैसे ही टच करूँगा वैसे ही हमिंग कम हो जाएगी। देख सकते हैं दोस्तों हमिंग बिल्कुल चली जाएगी। तो एक बार मैं सोल्ड कर लेता हूँ इसे जल्दी से। दोस्तों आप देख सकते हैं अब जो हमिंग है वो बिल्कुल चली गई है, मैंने यहाँ पे इसे जोड़ लिया है। तो यहाँ सॉन्ग प्ले करते हैं। सो गाइज आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी यार। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना। दोस्तों वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, मैंने हर वीडियो में बोला है, क्योंकि दोस्तों एक वीडियो बनाने में 3 से 4 दिन का टाइम लग जाता है। दोस्तों अभी तो कुछ वीडियो मैं ऐसी बना रहा हूँ जो 1 घंटे में ही बन जाती है, लेकिन दोस्तों सारी वीडियोज़ जो मेरी है उसमें 2 से 3 दिन का टाइम लग जाता है। तो वीडियो को ज़रूर सपोर्ट करना और वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर देना। और दोस्तों गिव अवे में पार्टिसिपेट ज़रूर करना। जब भी गिव अवे आता है उसमें मैं टारगेट रखूँगा कि जितना भी टारगेट उस वीडियो पे आ जाएगा वो टारगेट, तो उस गिव अवे का रिजल्ट जो है मैं आपको लाइव प्रूफ करके दिखा दूंगा कि किसके कौन जीता है वो गिव अवे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।